हाँ क्या बोलती है कंपनी? हाँ तो मैं ये बोल रहा था कि आप इतना अमीर कैसे बन गए? कमाई ले बहुत बने। हाँ क्या चाहिए तेरे को, बस तू बोल ब्रदर। मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, बस आप ये बता दीजिए कि आपके ऐसे अमीर बनने के लिए क्या करना पड़ेगा। खाना छोड़ दे बटन। ठीक है मैं छोड़ दूंगा, लेकिन आप ये बताइए आपके साथ खेलने के लिए क्या करना पड़ेगा? पासपोर्ट वीजा करा। अगर हम हार गए तो आप मुझे कहाँ भेजेंगे? सीधा कब्रिस्तान। आपको किसी का फिक्र नहीं है क्या? खुद से बने लाला, इसलिए जिंदगी में फिक्र नहीं। ठीक है तो फिर मैं किसी दूसरे टीम में जा रहा हूँ। किधर भी जाओ लेकिन इधर मत मराओ। देखिए आप गाली मत दीजिए, आप पे ठीक नहीं लगता। आप चाले मत कर, आए बापुन गट्टा। सर मैं ये कह रहा था कि आप मुझे गाली दीजिए ना, मैं तो गाली के ही लायक हूँ। बहुत अच्छा लगेगा।